दोस्तों ये बॉक्स मुझे एयरपोर्ट पर डला हुआ मिलता है। अब पता नहीं इसके अंदर क्या होगा। अगर एयरपोर्ट पर मिला है तो कुछ न कुछ तो अच्छा ही होगा। अब जल्दी जल्दी से इसको खोलकर देख ही लेता हूँ कि इसके अंदर क्या है। अरे इसके अंदर तो मुझे कोई महंगी सी चीज दिख रही है। अरे ये सोने जैसा दिखने वाला क्या है? अरे ये तो रियल सोना है। अरे वाह यार, आज तो मजा आ गया। देखो अगर आप घर पर खाली बैठे रहते हो तो मंगा लो ये वाला गैजेट। देखो इस गैजेट को ब्लेड से कुछ इस तरह से काटना है। अब इसको काटते काटते आपको ऐसा फील होगा कि ऐसे 2-4 और मंगा लूं। इस फोटो के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब करें।